نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. اللهم ربنا زدنا علما. قال فرمایا، کس نے فرمایا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا. ساتھ لکھا کریں نا، کیونکہ یہاں پہ قولا شیطان کے لیے بھی آ رہا ہے اور پھر اللہ کے لیے بھی آ رہا ہے، تو ہمیں پتہ ہونی چاہیے جہاں پہ اللہ کی بات ہے کہاں پہ شیطان کی بات ہے. قولا فرمایا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، اذهب، جا، جاؤ، جو چاہو کرو. اس نے کہا تھا نا کہ میں قابو کروں گا قیامت تک تیری اولاد کو، تو اللہ تعالیٰ اب اس کو مہلت دے رہے، کہتے ہیں جاؤ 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 کرو. ٹھیک ہے، جیسے ہم کسی کو پتہ نہیں، ٹھیک ہے جاؤ جو مرضی کرو، مجھے کوئی پرواہ نہیں. اس میں ناراضگی کا اظہار بھی ہوتا ہے، اور اس سے ہم ایک بات لرن کرتے ہیں کہ شیطان کی اللہ تعالیٰ نے ریکویسٹ قبول کی تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ بعض اوقات اللہ تعالیٰ نافرمان کی دعا بھی قبول کر لیتا ہے، اور اس بات کی بھی کہ دعا کی قبولیت، اس بات کی بھی ہمیں سمجھ آتی ہے کہ دعا کی قبولیت اللہ تعالیٰ کے راضی ہونے کی علامت نہیں ہے، بلکہ بعض اوقات وہ ناراضگی کی وجہ سے دعا قبول کرتا، جیسے اس نے شیطان کو کہا جاؤ کرو جو مرضی، تم میں نے مہلت دے دی، تمہاری خواہش پوری کر دی. مثلاً جیسے ہم دعا کرتے ہیں نا، اپنے عشق اور بدکاری میں کامیابی کی دعا، اور حرام کمائی کی دعا، گیمز لگاتے ہیں اس میں جیت جانے کی دعا کرتے ہیں، اور بھی بہت سی دعائیں، ناجائز کام کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ہمارے کاموں کا کسی کو پتہ بھی نہ چلے، اور اس کی دعا مانگتے ہیں اور پھر وہ پوری بھی ہو جاتی ہے، تو پھر ہم سمجھتے ہیں اللہ تعالیٰ کی رضا اس میں شامل ہے، اسی لیے ہماری دعا قبول ہوئی نا. اگر اللہ کو ہمارا کام پسند نہ ہوتا تو اللہ ہماری دعا کیوں قبول کرتے؟ تو اس وقت ایک چیز یاد رکھیے کہ بعض اوقات اللہ تعالیٰ ناراضگی کی وجہ سے بھی دعا قبول کرتے ہیں. ان کو بٹکنے کے لیے چھوڑ دیا جاتا ہے، بٹکتے پھرتے، ان کے پاس کوئی ریمائنڈر نہیں آتا. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جاؤ تمہارے پاس مہلت ہے. سورۃ حجر 38-37 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَإِنَّكَ مِنَ الْمُنظَرِينَ إِلَى يَوْمِ الْوَقْتِ الْمَعْلُومِ، کہ تجھے مہلت دے دی جاتی ہے، بیٹھ کے انتظار کر مہلت کب تک، ایک مقررہ مدت تک. وہ مقررہ مدت کب تک ہے؟ قیامت تک. وہ مقررہ مدت جب اللہ تعالیٰ نے مقرر کی ہے، اس کا دن لکھا ہے، جب حساب کتاب ہوگا تب تک شیطان کو مہلت دے دی گئی ہے. فَمَا تَبِعَكَ، پس جو کوئی تیری پیروی کرے، مِنْهُمْ، ان میں سے، کن میں سے، انسانوں میں سے، فَإِنَّا، تو بے شک، جہنم، جہنم، جزاؤکم، بدلہ ہے تمہارا، اور کم ہے، کم، ٹھیک ہے، اور کم میں سارے آ جاتے ہیں،
जो जो उसके पीछे चलेगा। जजा उका नहीं लिखा कि बदला है तुम्हारा, अगर जजा उका होता जैसे ताबिया का के साथ काफ है और सिर्फ वो काफ किसकी तरफ लौट रही है, शैतान की तरफ, वाहत की है ना, वाहत के लिए काफ इस्तेमाल होते और कुम जमा के लिए। अब शुरू में कहा कि जो तेरी पैरवी करेगा और फिर उस सब के सबको बदला दिया जाएगा, किस सूरत में, जहन्नम की। और जजा उकुम कहकर बात वाजे कर दी, सब शामिल है जिन और इंस जो तेरी पैरवी करने वाले हैं। जजा अन ये बदला है, मौफूरा पूरा पूरा, मौफूर जो है वाव फारवा से है, उर्दू में भी ये लफ्ज इस्तेमाल होता है, वाफिर यानी बहुत ज्यादा होना, तो उसका बदला जो पूरा पूरा होगा वो बहुत उसके लिए बहुत ज्यादा होगा। अल्लाह सुबहाना ताला इसीलिए तो फरमाते हैं सौत आयत 85 में, लअम्लअन्न जहन्नम मिनक व मिम्मन तबिअक मिनहुम अजमईन, कि तुझसे और तेरे तमाम मानने वालों में जहन्नम को भर दूंगा। और जहन्नम को जब भर दिया जाएगा तो उसे कहा जाएगा, क्या इसमें और फेंको, ये बस। जहन्नम को जब अल्लाह ताला हर चीज से भर देंगे तो फिर वो कहेगी फहल मिन मजीद, क्या कुछ और बाकी नहीं है, क्या मजीद मुझे कुछ नहीं दिया जाएगा। तो जहन्नम रेडी है उन तमाम लोगों के लिए जो शैतान के पीछे लग जाते हैं, शैतान की बात मान लेते हैं, अपनी लगाम शैतान के कंट्रोल में कर लेते हैं, अपने जबड़े शैतान के अंडर कर लेते हैं। शैतान फिर एक घोड़े की तरह जिधर चाहता है उनको लेता फिरता है, टर्न करता है, कभी कहीं पे लेके जाता है, कभी कहीं पे लेके जाता है। और फिर जो शैतान के वश में हो जाए, जहन्नम उनका मुकद्दर बन जाती है। अब शैतान को अल्लाह मजीद क्या कह रहे हैं, वस्तफ़ज़िस और बहका ले, वस्तफ़ज़िस बहका ले, फा जा से है फज़ुन, फज़ुन से मुश्तक है ये, इसका मतलब एक होता है हल्का और खफीफ, बहुत हल्का, जैसे कहा जाता है हल्का आदमी, यानी शैतान को कहा जा रहा है कि तू जिसे अपनी आवाज से हल्का और बेवकत बना सकेगा तू बना ले, यानी अपनी आवाज से अपने अपनी अदाओं से जिसको तुम चाहेगा हल्का बना सकेगा, और ये वो लोग होंगे जो कम ईमान वाले होंगे। इसका एक मतलब होता है उखाड़ना, फिसलाना, बेवकूफ बनाना, ठीक है, बहकाना, उखाड़ना, बेवकूफ बनाना, हल्का समझना, यानी जो चीज हल्की होती है उसी को हम आसानी से उखाड़ सकते हैं, जो चीज हल्की होती है जिसके अंदर खुद माइंड नहीं होता, जो शौर वाली नहीं होती और उसके अंदर समझदारी नहीं होती, ठीक है, हल्की होती है, माइंड उसका हल्का होता है, मोटा होता है, तो उसको आसानी से फिसलाया जा सकता है, बहकाया जा सकता है। इसी तरह ऐसे इंसान को बेवकूफ भी बनाया जा सकता है, समझदार बाशऊर बंदा जो अपने ईमान के साथ मजबूत होता है वो शैतान के जाल से बच जाता है। लेकिन जिनके ईमान हल्के होते हैं, जिनके अंदर तकवा कम होता है और कमजोर ईमान वाले हल्के फुल्के बंदे, शैतान उनको आसानी से उखेड़ लेता है, उनके तकवा से, उनके ईमान से, उनकी जो चौखट होती है उससे खेड़ कर उनको इस्लाम से दूर कर देता है। वस्तफ़ज़िस और बहका ले मन इस्तताअता, जिसे ताक इस्तताअत रखता है तू, मिन्हुम उनमें से, किनमें से, इंसानों में से, जिस जिस पर तू ताकत रखता है उनको बहका ले। कैसे बहकाए, तरीका बताया, बिसौती का, अपनी आवाज के साथ, बिसौती। और ये जो अंदाज तरीके आवाज है ये शैतान के टूल्स हैं, और उन टूल्स में से सबसे पहला टूल कौन सा है, सौती का।
आवाज, शैतान की आवाज क्या है? सबसे पहला सवाल जो हमें खुद से पूछना है, शैतान की वॉइस कौन सी है? वॉइस मैसेज करते हैं ना हम, तो अपनी वॉइस सुनते हैं, कभी शैतान की वॉइस सुनी? इसकी कई मीनिंग्स हैं। सबसे पहला मतलब वसवसा। शैतान की आवाज में से सबसे पहली आवाज वसवसा है। हवा के चलने से पत्तों के अंदर जो सरसराहट पैदा होती है, पत्तों को गुदगुदी सी जो होती है और उससे हल्की सी आवाज जो पैदा होती है, उस धीमी आवाज को वसवसा कहते हैं। तो वसवसा शैतान इंसान के अंदर लाशौरी तौर पर, यानी इंसान बगैर कोशिश एफर्ट किए और बगैर शोर शराबा किए आके इंसान के दिल में कोई ख्याल पैदा कर देता है, कोई वसवसा सा डाल देता है जिससे इंसान को वो फिसलाता है, इंसान के इरादे कमजोर करता है। और यही वसवसा फसाद बर्पा करने, ईमान को कमजोर करने की वजह बनता है। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा फरमाते हैं कि आवाज शैतान की वो है जो गलत रास्तों की तरफ ले जाए, जो फितना फसाद की तरफ ले जाए। तो वसवसा भी उनमें से एक चीज है जो जब ये पैदा होता ना, तो फिर आप अच्छे भले पॉजिटिव बंदे होते हैं, नेगेटिविटी की तरफ चले जाते हैं, लोगों के बारे में नेगेटिव हो जाते हैं। किसी ने कुछ भी नहीं किया होता, किसी ने कुछ कहा भी नहीं होता, हम अपनी जगह पर बैठे बिठाए अपनी सोचों में ही अगले बंदे को ऊपर से नीचे ले आते हैं, उसके बारे में खुद ही बदगुमान हो जाते हैं। ये सब कौन करता है? शैतान करता है, क्योंकि उसे पसंद नहीं है कि लोग आपस में मोहब्बत करें, उसको पसंद नहीं है लोग आपस में पॉजिटिविटी को प्रमोट करें। वो क्या करता है? जहां देखता है मोहब्बत भाईचारा, जहां देखता है इस्लाम वालों की दोस्तियां, जहां देखता है कुरान की मोहब्बतें, जहां देखता है नूर के मेंबर हासिल करने वालों की मोहब्बतें, वसवसे पैदा कर देता है। और उसके बाद उन वसवसों की वजह से इंसान के दिल भी डिस्टर्ब कर देता है, उसके हालात भी डिस्टर्ब कर देते हैं, हालांकि बात कोई भी नहीं होती। किसका काम है? शैतान का, बिसौती का, अपनी आवाज के साथ हमारे लगाव, जैसे कल हमने पढ़ा ना, अहतनिकन्ना, काबू में कर लूंगा। वो क्या करते हैं? जैसे घोड़े को काबू में किया जाता है, अपनी आवाज के साथ इंसान को काबू कर लेता है और वसवसे डाल डालकर इंसान के ईमान को खराब करता है। और बाज़ुकात ऐसा होता है कि ये आवाज इंसानों की होती है लेकिन हुक्म शैतान का होता है। किसी की भी आवाज हो, वो आपके पेरेंट्स की है, आपके बहन भाइयों की है, आपके बच्चों की है, आपके दोस्तों की है, रिश्तेदारों की है, किसी की भी है जो गुनाह की तरफ दावत दे, जो हमें कहे इतने दिन हो गया तुम नेकियां कर रहे हो, चलो आओ मेरे साथ ये काम कर लो, मिलके ये काम करते हैं, चलो आओ मिलके थोड़ा सा एंजॉय कर लेते हैं। अब वो एंजॉयमेंट किस पे मबनी होता है? शैतान के कामों पर, जो हुदूद को पमाल कर देता है, जो शरीयत के खिलाफ वर्जी पर मबनी होता है। तो चाहे इंसान की आवाज हो जो शैतान के जेरे असर हो, वो इंसान खुद भी गलत काम करते हैं और दूसरों को भी गलत काम की तरफ दावत देते हैं। तो दरअसल उनकी आवाज, उनकी दावत किसकी आवाज है? बिसौती का, शैतान की आवाज। क्यों? क्योंकि वो शैतान के कंट्रोल में है, वो शैतान के फ्रेंड्स हैं, शैतान के साथी हैं, शैतान उनको भेजा होता है, शैतान उनकी आवाजों से काम लेता हुआ हमें अपने कंट्रोल में करना चाहता है। तो क्या आवाज समझ में आई? कोई भी इरादा या किसी दूसरे इंसान की आवाज वसवसा हो या किसी दूसरे की आवाज, वो किसकी है जो हमें गुनाहों की तरफ आमादा करती है, जो अल्लाह के जिक्र से गाफिल कर देती है,
वो शैतान की आवाज है। तीसरी आवाज जो अलगीना के अंदर आती है, गीना यानी गाना गाना, गाना गाने वाले की आवाज। इसके अलावा म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट्स जो होते हैं, आलाते मौसीकी, जो इंसान को अल्लाह के जिक्र से गाफिल करते हैं, ये भी शैतान की आवाजें हैं। म्यूजिक जिसको हम बड़े मोहब्बत के साथ सुनते हैं, रूह की गजा कहते हैं, तो वो तमाम अशार, वो तमाम बोलियां, वो तमाम अल्फाज जो आज हमारे गानों के अंदर होते हैं और इंसान को अल्लाह से दूर करते हैं। आप में से बहुत से ऐसे भी स्टूडेंट्स होंगे जो पहले म्यूजिक सुनते थे, आप इस चीज का बखूबी अंदाजा लगा सकते हैं कि जब आप एक सॉन्ग सुनते हैं तो उसके बाद आपके लिए आपकी नमाज का खुशू खत्म हो जाता है, हराम काम करने को दिल करता है। क्योंकि जो गाने होते हैं, जो म्यूजिक होते हैं, वो इस तरह से बनाए गए हैं कि वो इंसान को हराम की तरफ मोटिवेट करते हैं। इंसान चाहता रही है, चाहते रह जाते उसके कदम उस तरफ बढ़ने लगते हैं। वो चाहते हैं कि मैं भी अपने साथ किसी को इमेजिन करूं। तो ये सब चीजें इंसान को अल्लाह के जिक्र से गाफिल कर देती है। ये तीनों चीजें मुराद हो सकती है। बाज़ूकात एक ही बंदे पर इन तीनों तरीकों से शैतान हमला करता है। वसवसे पहले डालता है, जब वसवसा पैदा होता है, अच्छा मैं इतने दिनों से नेकियां करती जा रही हूँ, अच्छे काम करती जा रही हूँ, फलाह की इज्जत, फलाह के साथ अच्छा सलूक किया, मुझे तो कोई रिस्पॉन्स ही नहीं मिला, अब मुझे थोड़ा सा अपनी मर्जी की भी जिंदगी जीनी है। कुछ अपनी नफ्स की भी तो बात माननी चाहिए ना। नफ्स को हर वक्त हम डिमोटिवेट करते रहेंगे तो वो तो माइंड कर जाएगा। अपने दिल की भी बात माननी चाहिए, कभी कभी दिल की भी सुननी चाहिए। क्या होता है, मान लेते हैं, फिर थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, उसी तरह के लोग भी मिल जाते हैं। जैसी सोच पैदा हुई, वसवसा पैदा हुआ, क्या होता है, वैसे लोग हमारे सामने आने लगते हैं। वो हमें कहते हैं आ जाओ हमारी मजलिस ज्वाइन करो, क्योंकि हमारा पहले इरादा शैतान की वजह से बना होता है, तो हम उनकी दावत को एक्सेप्ट कर लेते हैं, फिर उनके पास जाके बैठते हैं। जाके जब बैठते हैं तो उनकी मजालिस में कौन से काम हो रहे होते हैं, म्यूजिक, डांस, चुगली, गीबत, इल्जामात, जुआ और बदकारी, जिना, ये सब चीजें उनकी मजालिस में, या वो लोग खुद इन्वॉल्व होते हैं। जब हम उनकी कंपनी में रहते हैं तो हमारा भी दिल करने लगता है, और फिर इन्हीं आवाजों के साथ हम शैतान के बहकावे में आ जाते हैं। फिर इससे मुराद ऐसी मजालिस भी हो सकती है जहाँ शैतान मौजूद होता है। इसकी दलील यह है कि आप सुनी होगी वह हदीस कि जहाँ पे कुरान का जिक्र किया जाता है, जैसे भी आप कुरान क्लास ले रहे हैं तो आपको बहुत से फरिश्तों ने ज्वाइन किया होगा। फरिश्ते जमीन पे ऐसी मजलिसों को ढूंढते हैं जहाँ अल्लाह का जिक्र किया जाए। तो जिस तरह अच्छी मजालिस फरिश्ते ज्वाइन करते हैं, इसी तरह बुरी मजालिस शैतान ज्वाइन करते हैं। तो जब हम बुरी मजलिसों में बैठते हैं, वहाँ शैतानी काम होते हैं, शैतानी आवाजें होती हैं, हर बंदे की आवाज में शैतान का ही हुक्म हो रहा होता है, फिर क्या होता है, वो आवाजें हमें जिक्र से दूर कर देती है। फिर इसी तरह आज़ुकात ऐसे होता है कि अच्छा कंटेंट जब हम लिखने लगते हैं तो जो बंदा अच्छा होता है ना, फरिश्ते की तरफ से इल्हाम होता है, उसके अंदर अच्छी सोच पैदा की जाती है। वो जब पोइट्री करता है अच्छी करता है, जब कोई राइटिंग करता है अच्छी राइटिंग करता है, अच्छा लिखता है। लेकिन इसके बरक्स जो नेगेटिव पर्सन होता है, जो फहाशी में
और उरियानी में पढ़ा हुआ पर्सन होता है वो क्या करता है, जब वो लिखने लगता है शैतान उसके पास आता है, उसके दिमाग में गंदे गंदे ख्यालात पैदा करता है, वसवसे पैदा करता है, जिसकी वजह से उसका ईमान कमजोर होने लगता है और वो ऐसी शायरी लिखता है जिससे लोगों को क्या किया जाता है, गुनाहों की तरफ उबारा जाता है। आप गानों में देखें ना, ये जो आप म्यूजिक सुनते हैं उसके सिर्फ अशार देखिए, कुछ लोग कहते हैं कि अच्छा हम क्या म्यूजिक के बगैर इन अशार को पढ़ सकते हैं, क्या हम म्यूजिक के बगैर गाने गा सकते हैं, लेकिन सोचिए वो अशार जो आपको अल्लाह के जिक्र से गाफिल करें, वो बातें वो अल्फाज जो आपको अल्लाह से दूर करते हैं, तो क्या जरूरत है उनको अदा करने की। उनकी ट्यून ही ऐसी बनाई गई है, उनका राग ऐसा लगाया जाता है जैसे कि इंसान को मस्त कर दिया जाता है और शैतानी कामों के अंदर। तो वो वसवसा हो, लोगों के जरिए हमें गुनाह की दावत दी जा रही हो, या म्यूजिक और गाने बजाने वाले आलात हो, इन तीनों चीजों से शैतान बहकाता है। ये उसका एक हमला बताया गया जो इतना डीपली है। अब वो सोचे कि बाकी जो उसके हमले होंगे उनका कैसे हम सामना कर सकेंगे। तो बात हो रही थी जो लोग लिखते हैं शायरी करते हैं, जैसे अरबों की शायरी होती थी, उनकी शायरी बहुत उरियानी और फहाशी पर मबनी होती थी, और झूठ शायरी करना, झूठ बयान करना जो हकीकत है ही नहीं, इसकी दलील क्या है। सो शुआरा के लास्ट में, लास्ट की जो कुछ आयात है जिसमें अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं, हल उनब्बिउकुम अला मा तनज़्ज़ुलु शयातीन, क्या मैं तुम्हें बताऊं कि शयातीन किस पे उतरते हैं, वो हर झूठे गुनहगार पे उतरते हैं। जो झूठा गुनहगार नेगेटिव इंसान होता है, शैतान उस पे हमला करते हैं। फिर अल्लाह ताला सूरत मरियम आयत 83 में फरमाते हैं, क्या तूने नहीं देखा कि हम काफिरों के पास शैतानों को भेजते हैं और वो शैतान जाके उन्हें खूब उकसाते हैं, खूब उबारते हैं गुनाहों की तरफ, और फिर वही काफिर, वही इंसान दूसरे इंसानों को अपनी आवाज के जरिए बुराई की तरफ दावत देते हैं। तो रिवाइज कीजिए कि बेसौती का शैतान की आवाज की कितनी तरह से हम तफसीर करेंगे। नंबर वन वसवसा, नंबर टू लोगों की आवाजें, लोगों की बातें जो हमें बुराई की तरफ बुलाती है, बुराई की तरफ मोटिवेट करती है, और तीसरी चीज म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स और गाना, सॉन्ग्स, ऐसे अशार, ऐसे नॉवेल्स, ऐसी तहरीरें जिनको पढ़ने से शैतान हमारे दिल पे जाके खटक सी पैदा करता है। अब प्रॉपर आवाज का ताल्लुक जो हम बोल रहे हैं उसके साथ ही, हमारे दिल में जो आवाज पहुंचती है वो चाहे वसवसे की सूरत में, अब देखिए कुछ नॉवल बहुत ज्यादा रोमांटिक होते हैं, बहुत ज्यादा, जिसकी वजह से इंसान अल्लाह के जिक्र से गाफिल हो जाते हैं। तो ऐसे रोमांटिक रोमानवी नॉवल्स ना पढ़ा करें। गर्ल्स का खास तौर पर ये मसला होता है, एक तो आप उस दुनिया में चले जाते हैं, दूसरा आपकी नमाजें भी बड़ी डिस्टर्ब हो जाती है। हाँ कुछ नॉवल है जहाँ पे ये चीजें देखने को नहीं मिलती, वहाँ आप सीखते हैं, वहाँ जैसे मुसफ एक नॉवल है, उसमें बहुत कम ऐसी बातें हैं जिससे आप खुश शहवत आपके अंदर पैदा होती है, लेकिन फिर भी उनकी जगह आप कुरान का मुताला करें, कुरान की किताबों का मुताला करें अगर सीखना ही है। लेकिन ये चीजें जो आपकी शहवत को उबारती है, ये सारी आपके लिए अच्छी नहीं साबित होती। फिर शैतान क्या कहते हैं, वह अजलिब, और अल्लाह ताला शैतान को कह रहे हैं
वो अजलिब और चढ़ा ले अलैहिम उन पर। अजलिब जो है जल्ब से है, इसका मतलब होता है जीम लांबा, खींच कर लाने को कहते हैं, खींच कर। और इसको अगर इसके लुगावी माना मजीद देखें तो उस शोर को कहते हैं जिससे घोड़े को तेज दौड़ाना मकसूद होता है। अरबों के अंदर ये चीज होती थी कि जब घुड़सवार घोड़े पे बैठता तो पीछे कुछ लोग होते थे जो शोर मचाते थे, चीखते थे ऊंची ऊंची आवाज से, उनके चीने चलाने की वजह से घोड़ा और दौड़ता था। अब भी आप देखते हैं तमाशाई जब शोर मचाते हैं तो खेलने वाला और पुरजोश होकर खेलता है। अभी आपने कुछ गेम्स देखी हो, वोटिंग की जाती है ना जब, तब जुनून और पैदा होता है, जज्बात और उभरते हैं। इस चीज को थोड़ा समझेंगे ना तो शैतान के हमले की समझ आ जाएगी। तो बाजुकात घुड़सवार खुद चीनता है, खुद शोर मचाता है घोड़े को दौड़ाने के लिए, बाजुकात कुछ लोग पीछे होते हैं और बाजुकात तमाशाई बोलते हैं, चीखते हैं गेम खेलने वाला और खुशी के साथ गेम खेलता है। बिल्कुल ऐसे ही शैतान भी चीख चीख कर इंसानों को अपनी तरफ आमादा करता है, गुनाहों पर लगाता है, पीछे से चीखता है और फिर अपनी मर्जी से जहां लेके जाना चाहता ले जाता है। उसके अंदर गुनाहों के जज्बात और पैदा करता है चीख चीख के। बाज़ुकात अकेला ही कुप्त करता है जब उसको पता लगता है कि चलो अकेले से काम नहीं चलेगा, घुड़सवार होता है हम घोड़े, समझे हम घोड़े हैं, हमारी लगामे उसके पास है, वो हम पर सवार हो जाता है, चीखता है हमें मजीद बुराइयों की तरफ दौड़ाने के लिए। जब हम उसकी अकेले उसकी आवाज से नहीं होते फिर वो अपने लश्कर को दावत देता है, पीछे से लोग जिन हो या इंसान पीछे से ऊंची ऊंची आवाज से चीखते हैं, समझे कि जैसे हमें गुनाहों पर कोई मोटिवेट कर रहा हो, गुनाहों पर कोई अप्रिशिएट कर रहा हो, ये इमेजिन कर ले। फिर अगर इतना भी काफी ना हो तो फिर तमाशाई, जिस तमाशाई जिस तरह ऊंचे ऊंचे आवाज से चीख कर खेलने वाले को मोटिवेट कर रहे होते, इसी तरह शैतान पूरे लश्कर के साथ आता है तो टीम वर्क करता है। किसी कुछ कमजोरी मान वाले अकेले शैतान से ही काबू में आ जाते हैं और कई लोगों को काबू करने के लिए वो क्या करता है, पूरा लश्कर लेके आता है, पूरी प्लानिंग करता है, अपनी टीम तैयार करता है, अपना लश्कर लेके आता है और आकर फिर इंसानों पर हमला करता है। अब सोचें किस किस तरह हम बचेंगे। अब बताएं क्या शैतान से बचना आसान है, उसकी आवाज से, उसके लश्कर से, उसकी टीम से? हम तो पूरे उसके कंट्रोल में आ जाते हैं, हम उसकी बात मानने लगते हैं। तो जब हम उसकी बात मानने लगते हैं, उसकी हर बात पर यस सर कहते रहते हैं, तो फिर हमारे लिए अल्लाह के जिक्र की तरफ वापस आना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो आज दो लफ्ज है बस आपके पास तदब्बुर करने वाले, गौर व फिक्र करने वाले, वो कौन से हैं? बिसौतिका व अजलिब। वस्तफ़ज़िस मन इस्तता'त मिन्हुम बिसौतिका, एक जुमला, और दूसरा व अजलिब। अजलिब वाला जुमला पूरा नहीं हुआ, बस इतना ही गौर करना है। इंशाल्लाह मजीदी आयत इतनी गहरी है कि एक लेक्चर इसके लिए काफी नहीं, इंशाल्लाह कल भी इसको डिस्कस करेंगे। तब तक आपने सोचना है और फिक्र करना है कि वाकई शैतान इधर से भी आ रहा है, इधर से भी आ रहा है, ऊपर से भी आ रहा है, नीचे से भी आ रहा है, मुझे अपनी तरफ आमादा करने के लिए कितने लोगों का साथ ले रहा है, और मैं उससे बचने के लिए नेक लोगों की कंपनी क्यों नहीं ज्वाइन कर सकती, मैं उससे बचने के लिए कुरान को मुस्तकिल मजाजी के साथ मोहब्बत से क्यों नहीं ज्वाइन कर सकती। अल्लाह सबको शैतान के हमलों से बचाए। वाखिर दावाना الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.